बहुत बढ़िया। यहाँ भी 3 4 4 अंडा है। ओ नहीं, 4 नहीं, 1 2 3 4 5 6 अंडा रख दीजिए। आपको और कष्ट नहीं दूंगा, लेकिन फिंचेस से भी अच्छा ब्रीडिंग प्रोग्रेस। एक होगा, बाकी का सब फीमेल है। हाँ, सब फीमेल है। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं दीपंकर, ये है उज्जवल दा और ये है विश्वजीत दा, और हम तीनों करते हैं आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पर दीपंकर में बहुत बहुत स्वागत। और ये विश्वजीत दा का जो वीडियो सीरीज चल रहा था, ये उसका सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने तो फिंचेस का पूरा ब्रीडिंग सेटअप देखा, और अभी देखेंगे जावा का जो नया सेटअप बनाया वो पूरा देखेंगे, विजिट करेंगे। और विश्वजीत दा जैसे बोला कि थोड़ा बहुत ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी हुआ है, वो भी चेक करेंगे। उससे पहले मैं कुछ बात शेयर करना चाहता हूँ विश्वजीत दा का फैमिली के साथ, आप लोगों को मिलाना चाहता हूँ। वो लोग कुछ कहना चाहते हैं। विश्वजीत दा, आप थोड़ा इस पर आइए। ये है मासीमा, विश्वजीत दा का माँ। इन लोगों का परिवार के बारे में, ये जो बर्ड ब्रीडिंग को इन लोगों ने प्रोफेशन चुना, इन सब के बारे में विश्वजीत दा आप पहले बताइए, आप पहले क्या करते थे और उसके बाद आपने जो बताया हमको वही थोड़ा शेयर कीजिए सारे व्यूअर्स के साथ। मैं बाहर काम करता था वो पान का मार्केट में, वो मैंने छोड़ दिया। मेरा तबीयत थोड़ा ख़राब है, इसलिए मैंने छोड़ दिया। अब मैं फार्म चिड़ी पालता हूँ, ब्रीडिंग कराता हूँ फिंच। हाँ, तो उसमें से उससे भी ज़्यादा इनकम आता है। अच्छा, अभी अप्रोक्स आपके पास 169 ऐसे कुछ पेयर है। वहाँ से पर मंथ अप्रोक्स कितना अर्निंग होता है? अप्रोक्स मान लीजिए 20,000 20,000 पर मंथ। हर महीना 20,000 आपको अर्निंग हो जाता है। पहले जहाँ आप काम करते थे वहाँ इतना तो 3,500 3,500-4 हज़ार में काम करना पड़ता था। बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है अभी। इतना आपको जो मम्मी जी है, बेटा है, हाँ, मेंटेनेंस नहीं हो रहा है। फैमिली मेंटेनेंस करने में बहुत दिक्कत हो रहा था। बहुत लेकिन दिक्कत अभी हो रहा कैसा चल रहा है? अभी तो उससे भी ज़्यादा बेटर है। मतलब आप जो बहुत। पूरा खर्चा हो जाता था, अभी आप अपना पूरा फैमिली को संभाल रहे हैं। पहले से बेहतर हो गया आपका इकोनॉमिकल कंडीशन। मासीमा, আপনি বলুন, বিশ্বজিৎ দা তো আগে বাইরে কাজ করতো, এখন আপনার কেমন চলছে বা কি কোনটা বেটার? কাজ করতে যায়নি, এখন বাড়িতে আছে। হ্যাঁ। এই পাখি পোষার পরে আমাদের সংসার ভালোভাবে চলছে। আচ্ছা, এখনো মানে আপনারা হ্যাপি? মানে আগের থেকে আগে যে কষ্ট হতো, যে সে থেকে এখন আমরা ভালো আছি। মানে অনেকটাই ভালো আছে, অনেকটাই ভালো আছি। অনেক বেশি পয়সা রোজগার এখান থেকে হচ্ছে কি? আপনাদের কি প্ল্যানিং আছে যে এর পরে কি আরো বড় ফার্ম বিশ্বজিৎ করুক নাকি কি ভাবে? মানে ইচ্ছা যে আরো বড় বড় করুক ফার্ম, ছেলে আরো বড় ফার্ম করে একটু নিজে পায়ে ভর দিয়ে দাঁড়াও। আচ্ছা আচ্ছা আচ্ছা, আপনারাও কি মানে কিছু কিছু সাহায্য করেন এই হ্যাঁ ফার্মের কাজে? হ্যাঁ কাজ করে। তাহলে আপনাদের পরিবারে কজন? কে কে? পরিবারে আমাদের 4 জন। আপনি, বিশ্বজিৎ দার ছেলে ছেলে और বৌমা। বৌদি। हाँ, अच्छा, बौदी के একটু ডাকুন, পায়েল। और ये है विश्वजीत दा का वाइफ, मतलब भाभी जी। हाँ, বৌদি, আপনি বলুন যে আগে তো বিশ্বজিৎ দা বাইরে কাজ করতো এবং তখন সংসারের যে আর্থিক অনটন ছিল, যেরকম সমস্যা হতো, এখন কি তার থেকে বেটার ভালো নাকি? এখন ভালো আছি আমরা, আগের থেকে এখন আমরা ভালো আছি। হ্যাঁ, মানে এই যে বার্ড ফার্ম বাইরে কাজ করার থেকে এখানে কি আর্নিং বেশি হচ্ছে? না, এখানে বেশিই হচ্ছে। এখানে বেশি আগের হচ্ছে, থেকে। মোটামুটি আগের থেকে আপনারা হ্যাপি, আগের অনেক থেকে- ভালো হ্যাঁ, আছেন। আগের থেকে অনেক আচ্ছা, আপনারা কি ফার্মে হেল্প করেন বিশ্বজিৎ দাকে? হ্যাঁ, জল দেওয়ার থেকে শুরু করে সব কিছু? तो हम सभी ने सुना कि पहले विश्वजीत दा का इकोनॉमिकल कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब था, और उसके बाद ये हमको इतना अच्छा लग रहा है क्योंकि मैंने इनको इंस्पायर किया था कि विश्वजीत दा का साथ मेरा थोड़ा मतलब जान पहचान था, और इनका हालत देख के हमको भी काफ़ी ख़राब लगता था। इनका वेस्ट में, कोमर में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, ये झुक नहीं पाते, और गर्दन में भी, यहाँ नेक पे भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इसलिए बहुत कष्ट करके काम करता था। तो मैंने इनको सलाह दिया कि दादा आप इस लाइन में आ जाओ, यहाँ उतना ज़्यादा लेबर भी आपको नहीं देना पड़ेगा और अर्निंग भी थोड़ा बहुत होगा। उसी के बाद फिंचेस स्टार्ट किया, और करीब करीब 1 साल हो रहा है। मतलब 4 महीना पहले तो एक वीडियो बनाया था इन दादा का फार्म का, और अभी आज आया, और जो देख रहा हूँ, मतलब जो सुन रहा हूँ, दिल भर गया। और ये बात उनका पूरा परिवार के साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ इसी के लिए। देखिए, आप में से बहुत लोग भी है ऐसे, मतलब ऐसी हालत में, जिन लोगों का पास मतलब अर्निंग के उतना अच्छा सोर्स नहीं है, बहुत कष्ट करके आप लोगों को भी, आप लोगों का फैमिली मेंटेनेंस या खुद का जो खर्चा वो कलेक्ट करने में मुश्किल हो रहा है। तो ये वीडियो विश्वजीत दा का पूरा फैमिली के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, सिर्फ
आप लोग को इंस्पायर करने के लिए कि हाँ ये हो सकता है, कोई बर्ड ब्रीडिंग को भी उनका प्रोफेशन चुन सकता है। लेकिन थोड़ा ध्यान रखिएगा कि अगर आप फास्ट स्टार्टिंग कर रहे हैं तो फिंचेस ही सबसे सही होता है। खाना भी बहुत कम खाते हैं, बीमारी भी उतना ज़्यादा नहीं होता है। जो खाना खाते हैं उसी हिसाब से जो चिक्स वगैरह हैच होता है, अर्निंग बहुत ज़्यादा होता है। तो विश्वजीत दा उसका पूरा परिवार को संभाल रहे हैं और पूरा फैमिली आज हैप्पी है। सिर्फ यही मोटिवेशन देने के लिए, यही मतलब इंस्पायर करने के लिए आप लोगों को ये डिस्कस किया। तो चलिए अभी जाएंगे जावा का जो नया दादा ने फार्म बनाया वहाँ थोड़ा सा आप लोगों को दिखा देता हूँ और थोड़ा ब्रीडिंग प्रोग्रेस वगैरह क्या हुआ वो भी थोड़ा सा शेयर कर लेता हूँ। और जैसे दिखाया था कि वहाँ जो फिंचेस का ब्रीडिंग फार्म है वहाँ से जो सारा चिक्स हैच होता है। दादा अभी आपके पास कितना पेयर जावा है टोटल? कल मेरे पास अभी 25 पेयर हैं। 25 पेयर। यहाँ पे मेल एक होगा शायद, यहाँ मेल एक होगा और बाकी थोड़ा का सब बच्चा फीमेल है? हाँ सब फीमेल है, फीमेल ज़्यादा हुआ है अच्छा, इसीलिए ये सब फीमेल ज़्यादा हो गया इसलिए विश्वजीत दा मेल ढूंढ रहा है। और सच में बहुत अच्छा लगा। पहले तो विश्वजीत दा के पास सिर्फ फिंच था और अभी दादा ये जो पैसा आपने इकट्ठा करके जोड़ के जावा बर्ड को परचेज़ किया ये कहाँ से आया? फिंच से ही आया। मतलब पहले हाँ फिंच से थोड़ा बहुत अर्निंग हुआ, उसके बाद वही उन्हीं पैसों से आप जावा लेके आया और धीरे धीरे जावा का भी थोड़ा बहुत ब्रीडिंग सेटअप बढ़ाएंगे और भी ज़्यादा ब्रीडिंग पेयर लेके आएंगे। ठीक है, बहुत बढ़िया। दादा आपको क्या लगता है जावा का कुछ ब्रीडिंग वगैरह हुआ? हो सकता है, मैंने अच्छा चेक ठीक किया नहीं, मैं अच्छा आपने भी चेक नहीं किया और तो फर्स्ट टाइम मैं चेक करूँगा और मैं आशाएं रखूँगा प्रे करूँगा ऊपर वाला भगवान से कि कुछ रिज़ल्ट हम लोगों को देखने के लिए मिल जाए। और उससे पहले दादा थोड़ा बता दीजिए ये जो जावा का ट्रीटमेंट या ब्रीडिंग के लिए फिंचेस की तरह ही आप ट्रीट करते हैं या दूसरा कोई एक्स्ट्रा मेडिसिन वगैरह देना पड़ता है? एक्स्ट्रा मेडिसिन नहीं, इसके मेडिसिन एक्स्ट्रा यानी इसे चावल खिलाना पड़ता है, पका हुआ चावल हर रोज़ देंगे तो इसका सेहत भी अच्छा रहेगा और चिक्स भी अच्छा निकलेगा। ओ अच्छा, हर रोज पका हुआ चावल? सिर्फ चावल या चावल के साथ कुछ मिक्स करके देना चावल के साथ अंडा होगा तो चलेगा, हफ्ते में एक दिन, नहीं तो सिर्फ चावल होगा तो चलेगा। चावल होगा तो चलेगा। हाँ बहुत बढ़िया। और मेडिसिन जैसे सेम है, क्वीन एंटीबायोटिक हाँ नहीं। और इन लोगों का बीमारी के बारे में थोड़ा सा बताइए कि तो बीमारी ज़्यादा नहीं होता है इन लोगों का। ठंड लगने का प्रॉब्लम ज़्यादा रहता है या लूज मोशन वगैरह? नहीं, लूज मोशन तो मैंने देखा नहीं, मेरे पास तो पहले था। हाँ। लेकिन अभी लेके आया हूँ 4.5-5 महीना हो गया अभी। अच्छा। लेकिन मैंने तो इतना ज़्यादा बीमारी अभी देखा नहीं देखा। और यहाँ भी थोड़ा हॉट सा है, जैसे आपने बताया 30, 32, 35 तक टेम्परेचर में फिंचेस रखना सही है। जावा के लिए थोड़ा ठंड होगा तो शायद अच्छा होगा। नहीं, हवा नहीं लगना चाहिए, इनको भी हवा नहीं लगना चाहिए। अच्छा ठीक है। तो अभी थोड़ा ब्रीडिंग प्रोग्रेस हम चेक करेंगे। दादा ये भी तो बहुत दूर है, मेरा हाथ नहीं पहुँचेगा, आप थोड़ा हेल्प कीजिए दादा, क्योंकि विश्वजीत दा का जो हाइट है 6 फीट का है, हाथ भी बहुत लंबा है, इसलिए विश्वजीत दा आसानी से जो काम कर सकते हैं इतना दूर तक हाथ उनका पहुंच जाएगा, हम लोगों का उतना दूर नहीं पहुंचेगा। 25 पेयर तो मैंने सोच रहा था कि कहाँ है, लेकिन ये तो अलग अलग करके यहाँ ऊपर नीचे सारे जगह में है। ज़्यादा दिन नहीं हुआ, अगर एक भी देखने के लिए मिल जाएगा तो दिल खुश हो जाएगा दादा। हाँ यहाँ पे कुछ अंडा है। अंडा है? ग्रेट। यही बहुत इच्छा था कि कुछ ना कुछ ब्रीडिंग, मतलब 4 महीना हो रहा है कुछ भी ब्रीडिंग नहीं मिलेगा तो इतना आशाएं लेके आए हैं। और मैं भगवान से, गॉड से प्रे करता हूँ आपका और भी उन्नति हो, आपका जो इकोनॉमिकल कंडीशन है वो बहुत ही जल्दी और भी ठीक हो जाए। हाँ दादा मिल तो गया एक, मेरा जो डिमांड था एक देखने के लिए वो तो मिल गया। अभी मिले और ना मिले वो कोई मायने नहीं रखता है, फिर भी देख लीजिए दादा एक बार। यहाँ पर है कुछ। ओ यहाँ भी अंडा है ग्रेट। यहाँ भी देखने को मिल गया 5। मतलब यहाँ कितना अंडा? 5। हमको तो दिखाई नहीं दे रहा है, कैमरामैन और विश्वजीत दा दोनों दिख रहा है, मैं सिर्फ कमेंट्री कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ कितना देखा? 5 अंडा। और मतलब उससे पहले वाला मटकी में वहाँ पर भी 5, मतलब 5 करके सब चल रहा है। ग्रेट। और आगे देखेंगे दादा, जब चिक हैच होगा, हैच होकर अंडा से बाहर निकल के आएगा, ज़रूर हमको एक बार इन्फॉर्म कीजिएगा, तभी जाके एक वीडियो बनाएंगे और सारे व्यूअर्स के साथ शेयर करेंगे। क्योंकि आपका जो फैमिली का बात है वो सुनने के बाद मैं उम्मीद करता हूँ सारे व्यूअर्स भी ये चाहता है कि आपका यहाँ अच्छा ब्रीडिंग हो और इकोनॉमिकल कंडीशन और भी ज़्यादा अच्छा हो जाए। और उसके बाद तीसरा मटकी भी फिर से हम लोग चेक करने के लिए जा रहे हैं। नहीं दादा और थोड़ा ऊपर उठाना है। हाँ
पहले आप देखिए यहाँ कुछ है कि नहीं। हाँ, यहाँ पर भी है। यहाँ पर भी है। ग्रेट, लगातार मतलब मैंने सोचा था कि ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखने को मिलेगा कि नहीं, लेकिन यहाँ तो एक के बाद एक मटकी जब चेक कर रहा हूँ सब में अंडा देखने को मिल रहा है। यहाँ कितना? 4। यहाँ 4 अंडा। ग्रेट, यहाँ भी 4 अंडा देखने को मिला। ठीक है, बहुत बढ़िया, ज़बरदस्त रिज़ल्ट देखने को मिल रहा है दादा, बहुत बढ़िया। और अभी एकदम नीचे बैठ गए हैं धीरे से। हाँ है। अच्छा, यहाँ भी है दादा? हाँ। यहाँ भी देखने के लिए मिल रहा है 4 अंडा। एक सेकेंड, थोड़ा करीब से दिखाता हूँ। नाइस दादा, सच बताइए, इससे पहले आपने चेक किया था या मेरे साथ फर्स्ट टाइम? नहीं दादा, सच बताइए। पहली बार चेक कर रहा हूँ अभी। कैसे लग रहा है? मतलब आपने सोचा था कि इतना सारा मटकी में मतलब करीब सारे मटकी में ही तो कुछ ना कुछ देखने को मिल रहा है, 1-2 छोड़ के? नहीं, मटकी तो ज़्यादा दिन नहीं लगाया मैंने। अच्छा, आपने सोचा था दादा कि मतलब इतना जल्दी इतना अच्छा ब्रीडिंग मिलेगा? मैंने तो सोचा नहीं था। ग्रेट, मतलब दादा, और केज मतलब एकदम नीचे से है इसलिए चेक करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। यहाँ जो देख रहा हूँ एक अंडा नीचे ले कर दिया है, उस अंडा को आप उठा के अंदर दे देंगे तो शायद सही होगा दादा। नहीं, टूट गया। वो टूट गया, बाहर लेकर दिया, मतलब उसका मटकी का अंदर भी हो सकता है दादा। और उसके बाद ये मटकी एक बार मतलब नीचे का जो है वो एकदम बेंड होके देखना, चेक करना पड़ रहा है। यहाँ कुछ है दादा? नहीं है। और कुछ मटकी छोड़ के जावा का भी सारे मटकी का अंदर तो ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखने को मिल रहा है। विश्वजीत दा और एक निकल रहा है वहाँ से दादा। यहाँ पे भी है? अरे बाप रे, ये तो मतलब अभी सच में कह रहा हूँ फिंचेस से भी अच्छा ब्रीडिंग प्रोग्रेस। वाह, यहाँ भी 4 अंडा। दादा, आपका नसीब बहुत अच्छा है कि आपको ज़बरदस्त ब्रीड मिल रहा है। और उसी के साथ यहाँ कुछ बेंगोली फिंचेस दादा ने रखे हैं। सारे जावा के ब्रीडिंग सेटअप के बीच में एक केज में कुछ बेंगोली फिंचेस भी दादा ने रखे हैं, बहुत अच्छा। और भी तो बहुत सारा मटकी है, मतलब 1, 2, 3 छोड़ के सब में ही कुछ ना कुछ प्रोग्रेस है। फिर भी विश्वजीत दा और एक मटकी चेक करके दिखा दीजिए दादा, लास्ट। यहाँ कुछ है? हाँ, मैंने पहले देखा आपसे दादा, अब नीचे रखिए मैं दिखाता हूँ। यहाँ भी बहुत सारा अंडा पहले मैंने देखा। बहुत बढ़िया, यहाँ भी 3, 4 अंडा है। ओ नहीं, 4 नहीं, 1, 2, 3, 4, 5, 6 अंडा रख दीजिए, आपको और कष्ट नहीं दूंगा। मतलब सच में फिंचेस से भी अच्छा ब्रीडिंग प्रोग्रेस। सच बताइए दादा, आपने सोचा था कि इतना? नहीं, मैंने तो। अच्छा, कितना दिन पहले आपने सारे मटकी लगाया? मैंने 15 दिन पहले लगाया। 15 दिन हो गया पहले लगाया, और इतना सारा मतलब वो लोग रेडी तैयार था अंडा ले करने के लिए, मटकी नहीं था, नेस्ट नहीं था, इसलिए अंडा ले नहीं कर रहा था। और अचानक से दादा 15 दिन पहले जब लगा दिया, सारे मटकी में जावा भी ब्रीड स्टार्ट कर दिया है। तो दादा अभी फील कैसे हो रहा है दादा? फर्स्ट टाइम आज मैं आया और आपका इतना अच्छा ब्रीडिंग प्रोग्रेस, तो मतलब मेरे बारे में आपका फील क्या है दादा? आप तो मेरे लिए लकी है। ये टाइम हो गया था, मैंने थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता हूँ जाफा। हाँ, ये 10 महीना लगता है, क्योंकि मेरे पास 4.5 महीना है, अभी तो 5 महीना से ज़्यादा हो गया। हाँ, कि 15 दिन पहले लगाया। हाँ। लेकिन जावा का मैंने लेके आया था 5-6 महीना होगा उम्र। लेकिन उसका। इतना जल्दी इतना जल्दी सोचा नहीं था। साथ में आ जाएगा मुझे, मैंने तो सोचा नहीं था। ग्रेट, हमको भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। फर्स्ट टाइम मैं आया और दादा ने फर्स्ट टाइम ब्रीडिंग प्रोग्रेस चेक किया, और इतना अच्छा ब्रीडिंग प्रोग्रेस। तो आज का वीडियो और ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, वीडियो को यहीं ख़त्म करेंगे। और वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। और वीडियो ख़त्म करने से पहले और एक बार बताना चाहूँगा कि ये हम लोग के लिए एक इंस्पिरेशन जैसा है। पहले इनका हालत बहुत ही ख़राब था, आप इनका घर देख ही सकते हैं कि बहुत ही मतलब इकोनॉमिकल कंडीशन इतना ख़राब है कि हम क्या कहूँ, आप लोग देख ही सकते हैं। लेकिन इनका बिहेवियर इतना अच्छा है, मतलब मैं इतना ज़्यादा इम्प्रेस हो गया हूँ। मैं तो इनका फ़ैन हूँ।
क्या कहूँ इनका बिहेवियर का, मतलब मैं भी सीखता हूँ कि बाहर से जब कोई आते हैं तो उसको कैसे एंटरटेन मतलब देखिए ज़्यादा अच्छा खाना ये वगैरह नहीं चाहिए होता है, सिर्फ अच्छे से हंसी मुख लेके उनको बैठाना, उनके लिए कुछ सोचना, आप आए हैं यही दिखाना, मतलब दिल खुश हो जाता है। और जो देखा, आप पहले तो बाहर काम करते थे दादा, और आया और मैं इंस्पायर किया था कि बर्ड ब्रीडिंग पे आओ, और आया, और आज हर एक महीना सिर्फ फिंचेस के ऊपर से 20,000 और उससे भी कभी कभी ज़्यादा भी हाँ, होता उससे भी है, ज़्यादा उससे भी ज़्यादा होता है। पूरा घर अभी मतलब खुशी खुशी है। इनका माताजी के साथ भी हमारा बात हुआ, वो भी पहले से काफ़ी ज़्यादा खुशी है। आज का वीडियो यही ख़त्म होता है, फिर मिलेंगे किसी नया वीडियो नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।